हो सकता है तू 5 किलो सोने में इसको बेच देता यदि मेरा आदेश ना होता। हो सकता है तू इस जौहरी को बेच देता यदि तुझे मेरे आदेश का पता ना होता। आज इस जीवन की कीमत का यही मोल हो रहा है। ये जो मनुष्य जन्म है, ये जो शरीर मिला हुआ है, हम यही सौदा कर रहे हैं। पता नहीं है किसने दिया है, किस लिए दिया है, इस पर किसका हक है। अपना हक समझकर कहीं पेट भरने के लिए, कहीं परिवार को पालने के लिए, कहीं समाज की देखभाल करने के लिए, कहीं समाज में बिगाड़ करने के लिए, परमपिता की बनाई इस सृष्टि को नुकसान पहुंचाने के लिए, ये सब कीमतें, इसमें ये सभी हम प्राप्त कर रहे हैं। याद नहीं है, परमपिता का ध्यान नहीं है, कोई पूजा भक्ति इबादतों में इस जीवन की सांसों को खो रहा है। ठीक है, यदि आपने प्राप्त कर ली है इसकी कीमत तो ठीक है, मुबारक है। अगर इन तरीकों से आपने प्राप्त कर ली है इसे, शरीर को पाने का लक्ष्य, इन सांसों का जो वास्तव में मूल्य है वो परमपिता है, वो प्राणेश्वर है। इन प्राणों का जो वास्तव में मूल्य है, लेकिन कैसे समझें? हमने ये सब किया है, हमने अपने मूल को प्राप्त किया है, कैसे समझें? अभी तो उलझे पड़े हैं। मैं हिंदू हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मैं सिख हूँ, मैं ईसाई हूँ, मेरा धर्म ये है, मुझे शाम को पूजा करनी है, मुझे दान करना है, मुझे परिवार का पेट भरना है। इस सब को मनादी नहीं है। पहले वो कर लो जिसके लिए समय नहीं लगता है। जबकि पता है सांसों का भरोसा नहीं है, एक आने के बाद दूसरी का पता नहीं तो कब के लिए छोड़ा है। ये सौदा कब के लिए छोड़ा है। सारी उम्र बीत रही है, लेकिन इस ओर ध्यान भी नहीं है कि इन सांसों की वास्तविक कीमत परमपिता की अनुभूति है, परमपिता की प्राप्ति है। अर्थात परमपिता को धारण करना है, और धारण करने के लिए शरीर नहीं, ये जीवात्मा सक्षम है।